served as a minister for social development in Azad Jammu and Kashmir, and is now CEO of Mantak Center of Research. And last but not least, we have Advocate Amir Raza, who is a legal advisor of Kashmir Youth Alliances and is Secretary General of Positive Pakistan. He belongs to Kashmir. I will now hand over to the floor to the moderator, Ms. Mariam, to proceed with the panel discussion. Over to you, ma'am. Thank you. Today, we have gathered here to talk about Mr. Yasin Malik, a courageous leader who has struggled for Kashmir. He is a chairman of Jammu and Kashmir Liberation Front. He rose to prominence because of his relentless struggle for Kashmir. Recently, the Indian court in Delhi has sentenced lifetime imprisonment to Yasin Malik on charges of participation in and funding of terrorist acts in Kashmir. Let me also mention here that Yasin Malik sidelined himself from armed struggle in 1994. Therefore, Yasin Malik rightfully challenged the Indian intelligence agencies to prove that he had been involved in any terror activity after he renounced violence. Some of the acts for which he was convicted took place in 2016. Other charges date back over three decades. Malik was shortly arrested after JKLF was banned in 2019. During his trial, he told the judge that if seeking Azadi is a crime, then I'm ready to accept this crime and its consequences. He also told the court that after giving up weapons in 1994, he had followed the principles of Mahatma Gandhi. Even in 2001, in an interview to BBC, he said that when people look at Yasin Malik, they have to look at three Yasin Maliks. One from 84 to 88, student activist. Second, from 88 till 1994, militant. And third, from 94 till onward, Gandhian. When he became Gandhian, he faced lifetime imprisonment. In today's India, those Muslims who accepted India as their homeland are not free, let alone those who ask for freedom from India. So today we have an August panel to discuss the struggle of Mr. Yasin Malik. I'll start with Dr. Mujahid Gilani. So over to you, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, and really grateful for having me, and indeed also enlightening the masses, the audience over here, about what JKLF and Yasin Malik actually stand for in Kashmir, for the people of Kashmir, for the ground itself. See, first of all, when we discuss about Yasin Malik, when we talk about the punishments, the kind of verdict that court, Indian court has actually passed, we need to define our terminologies. We need to understand, first of all, who is the occupier. We need to understand the occupied land, and we need to understand who are the people who are resisting against this occupation. For once, if you apply the laws of the occupier on the very same land that it has occupied, you're completely nullifying the natural process. You need to understand that whenever an occupier occupies a land, it enacts and enforces those laws that are going to appease its occupation, that are going to strengthen its occupation over that occupied land. And the same goes in the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. If you're looking at Yasin Malik through the prism of Indian laws, if you're talking about Yasin Malik using the same language as an Indian judge, yes, of course, he's a terrorist. He is an anti-India state personality. He's somebody who rose against the Indian hegemony. He's somebody who has talked about the Indian occupation. Yes, he's a terrorist. But then let us redefine our terminologies. Let us understand what occupation really is. And let us know that this is not only the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir, but also across the whole world. We have seen personalities, we have seen heroes, we have seen people who for once are heroes to the people who are resisting, but they are terrorists to those who have occupied those lands. And same goes in the IILJK. The saffronization of India on the roads, particularly after 2016, we have seen the Kashmirization of India.
the RSS goons, the people within RSS mindset, right on the road give a verdict that ye deshbhakt nahi hai. We need to kill this person. He's a Muslim. Either send him to Pakistan or send him to a graveyard. And this is the verdict that is passed on the roads in India these days. And this saffronization is exactly a copy of what the Indian courts are doing. The Indian courts are not an instrument of passing justice, of actually carrying out what a justified system would have done so. The Indian courts are merely an offshoot and extension of the illegal occupation by India. And yes, now we can see Yasin Malik as a freedom fighter, someone who has stood up against this occupation and hegemony by the eyes and in the eyes of the Kashmiri people. And anyone who actually talks about freedom, about the free world, about the right of freedom of speech, and about actually the right to live, that is important to know. That is important to understand, that Yasin Malik stands as an emblem, as an icon for the people of Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. And for Indian state, he stands as a terrorist, just like any Kashmiri, not only in the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir, who denounces the Indian laws, who denounces the Indian state, who keeps reiterating that India is a hegemonic power, he's a terrorist. Every Kashmiri, even every Pakistani, everyone who speaks against this Indian illegal occupation, in the eyes of India, he or she is a terrorist. Thank you. Thank you, Dr. Mujahid, for your impactful views about Yasin Malik. And you have truly pointed out the double standards of the word. One man's terrorist is another man's freedom fighter. So with these thoughts, I'll move towards Mr. Amir Raza for his thoughts. Thank you very much. बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम. सबसे पहले तो मैं जिक्र करना चाहूँगा ऑन पेनल ऑफेंस का, आईपीसी इंडियन पेनल कोड के तहत और यूएपीए अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967, जिसके तहत यासीन मलिक साहब को सज़ा सुनाई गई. कौन कौन से ऑफेंस थे और उन ऑफेंस की मैक्सिमम पनिशमेंट क्या हो सकती है, इस हवाले से मैं ये बात करूंगा. और दूसरी बात जो ज़िक्र किया जा रहा है हमारे इदारों की तरफ से, एनजीओस की तरफ से, हमारी सोसाइटी की तरफ से, इवन गवर्नमेंट इदारों की तरफ से, कि हम इस केस को आईसीजी में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जाना चाहते हैं, तो क्या इसका कोई, इसकी जो रिजर्वेशन है, इसका क्या लाया अमल है, इन दो चीज़ों के ऊपर मैं गुफ्तगू करूँगा. सबसे पहले तो यासीन मलिक साहब को जो पनिशमेंट दी गई, डिफरेंट किस्म की पनिशमेंट है उसमें, यानी सबसे पहले तो उनके ऊपर जो सेक्शन उनके ऊपर एलज किया गया, उनको 120, 120B, 121, 121A, 121B और इसी तरह, यानी इंडियन पिनल कोड के जितने भी हैं सारे के सारे क्रिमिनल कॉन्सिक्वेंसी के ऊपर, कि ये मुल्क के खिलाफ साजिश करने वालों और मुल्क के खिलाफ मज़ाहमत करने वालों, यानी इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ मज़ाहमत करने वालों को सहूलत दी गई, यानी यासीन मलिक की तरफ से उनकी माली मावनत की गई यासीन मलिक साहब की तरफ से. और इसी तरह जो इनके ऊपर ऑफेंस था यूएपीए की तरफ से, यानी जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ हैं इनकी तरफ से, वो की गई, जो इनके ऊपर लज ऑफेंसेस थे इनके ऊपर, जो इनके ऊपर लगाए गए, उसमें सेक्शन 13 उसका यूएपीए का, इसी तरह सेक्शन 15 उसका, सेक्शन 38 और 39, जिसमें क्लियरली मैंशन है कि एक बंदा फंड रेज करता है किसके लिए, वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के लिए, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ये मेन चीज़ें थी. और इसमें सोशल इकोनॉमिक जो रिपोर्ट पेश की गई इंडियन इदारों की तरफ से, जिसमें यासीन मलिक साहब की उनकी माली सूरत हाल, उनकी माशरती सूरत हाल का जायज़ा लिया गया, और रिपोर्ट में शेयर भी कर दूँगा. उस रिपोर्ट के अंदर मैंशन है
कि इनकी जो माली कैफियत, जो माली इनके हालात थे, माली हालात, इन्होंने जो स्टाम्प पेपर भी एफिडेविट भी जो कोर्ट में दिया, जिससे वाजे ये होता है कि यासीन मलिक साहब की जो टोटल इनकम मंथली एनुअल मंथली जो इनकी इनकम थी वो 50,000 50,000 रुपये तकरीबन थी, और इसी तरह 3 मरले का, 1 घर इनका और कोई 11 कनाल की ज़मीन इनके नाम पे है। अदरवाइज इनकी माली हैसियत इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी कि वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को प्रमोट करें या टेररिस्ट को जो इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ जो ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही हैं उनकी माली मामलत कर सकें। तो बेसिक चीज़ ये सामने आई उस रिपोर्ट में कि इनकी माली हैसियत ऐसा नहीं थी कि वो ऐसे अलग लोगों के अलाकार बने। उनका तो एक अपना नज़रिया है, उनकी एक अपनी जदोजहद है, उनकी एक अपनी स्ट्रगल है जो 20-25-30 सालों से वो कर रहे हैं। 1994 मैम ने जिस तरह जिक्र किया कि 1994 के बाद तो उन्होंने वो मसल्ला जदोजहद ही तर्क कर दी, वो महात्मा गांधी के उस नज़रिए पे चल पड़े कि आज़ादी के मतवाले बनकर अपने लोगों के हकूक़ के लिए उन्होंने आवाज़ उठाना शुरू कर दी। और दूसरी जो रिपोर्ट पेश की गई उनकी माशर्ती उनका असर रसूख क्या है, जारी बात है कि वो तो एक पॉलिटिकल एक फिगर थे वहाँ पे और हैं अभी तक भी इंडियन लोगों के ऊपर, वहाँ पे इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में लोगों के ऊपर उनका एक अच्छा असर रसूख है, सियासी असर रसूख उनका अच्छा है। और इनको जो सज़ा दी गई वो जो 3-4 सज़ा की जो थ्योरियाँ बयान की जाती हैं, रिफर्मेटिव थ्योरी हो गई, इसी तरह डेटरन थ्योरी हो गई, और जो सज़ा इनको दी गई वो रिफर्मेटिव थ्योरी के तहत नहीं दी गई, यानी किसी बंदे की इसलाह करने के लिए नहीं दी गई। जो सरकारी वकील वहाँ से NIA की तरफ से जो सरकारी वकील पेश हुए, नील कुमल स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, NIA के वकील थे, उन्होंने जो सजेस्ट किया, उन्होंने कहा कि इन यासीन मलिक साहब को जो आपने पनिशमेंट देनी है वो डेटरन थ्योरी के तहत दें। डेटरन थ्योरी का मतलब ये है कि जुर्म चाहे कम से कम हो उसकी सज़ा इतनी सख्त दी जाए ताकि बाकियों के लिए ये बंदा निशान इबरत बने। यानी इसमें, और यासीन मलिक साहब की अगर आप दलाइल देखें, अगर वो ऑर्डर 20 पेजेस का प्रवीण सिंह ने जो ऑर्डर दिया एडिशनल सेशन जज ने, उस ऑर्डर को अगर आप गो थ्रू हों तो उसमें तो यासीन मलिक साहब के जो दलाइल की बात है तो उन्होंने अपने दलाइल में जिक्र ही इसी चीज़ का किया है कि मैं तो किसी तौर पर भी डेटरन थ्योरी की सज़ा का मुस्तहिक नहीं हूँ, मैं तो 1994 के बाद मसल्ला जदोजहद मैंने तर्क कर दी, और उसके बाद मैं जो हर बंदे का आइन भी कॉन्स्टिट्यूशन भी जिसको राइट देता है कि आप आज़ादी इजहार राय का हक देता है, अपनी सियासी जदोजहद करने का हक देता है। यासीन मलिक साहब ने कहा कि मेरा तो 1994 के बाद, यानी 7-8 वज़ीरे आज़म का उन्होंने नाम लिया कि उनके साथ मेरी मुलाकातें होती रहीं, मुलाकात मेरी उनके साथ करवाई गई, और इसके अलावा मैंने अपनी जदोजहद जो है कितने सरकारी इदारों में जाके मैं वहाँ पर जाके अपने लेक्चर देता रहा। तो बरकैफ ये था कि ये सजा जो भी है ये सारी की सारी इलीगल, और समझ लें कि उन्होंने अपने नज़रियात को प्रमोट करने के लिए और आज़ादी के लिए जो आवाज़ उठ रही है उसको दबाने के लिए की गई। अब दूसरे पॉइंट की तरफ मैं आऊँगा कि इसमें हमारे पास रेमेडी कौन सी है, क्या हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को अप्रोच, ICJ आलमी अदालत इंसाफ को अप्रोच कर सकते हैं, या हम हमारे पास और क्या हल है। इसमें मुख्तलिफ इदारे, यानी इवन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान समेत ऑफिशल जो हैं उन समेत जो ऑर्गेनाइजेशन हैं सरकारी गैर सरकारी जो लोग हैं वो आवाज़ ये उठाते हैं कि हम इसको, इवन ये लास्ट टाइम इस्लामाबाद प्रेस क्लब में यासीन मलिक साहब की फैमिली के ही, यानी उनके इन लॉज की तरफ से बयान ये आया कि हम ICJ में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे, आलमी अदालत इंसाफ में। तो एज ए कानून का अदना सा तलब इलम मैं ये समझता हूँ कि हमें तो पहले ये समझना चाहिए कि क्या आलमी अदालत इंसाफ का दायरा इख्तियार, दायरा समात है कि वो यासीन मलिक साहब के केस को टेक ओवर करें। तो जहाँ तक मैंने पढ़ा या समझा, चीज़ ये है कि हम आलमी अदालत इंसाफ का दरवाज़ा नहीं खटका सकते इस केस में। वो किस तरह, यानी अगर आप UN के आर्टिकल 93 को, आर्टिकल नंबर 93 को पढ़ते हैं तो उसमें ये चीज़ मेंशन है कि कोई भी बंदा जब वो UN का मेंबर बनता है तो ऑटोमेटिकली वो आलमी अदालत इंसाफ का मेंबर बन जाता है, ये चीज़ तो क्लियर है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि जो बंदा UN का मेंबर है वो खुद ब खुद यानी उसके ऊपर आलमी अदालत इंसाफ की जुरिस्डिक्शन भी आ जाए। यानी इसके ऊपर आर्टिकल 36 इसको डील करता है कि आलमी अदालत इंसाफ की जुरिस्डिक्शन क्या है, उसका दायरा इख्तियार क्या है, दायरा समात क्या है, कौन कौन से केस वो टेक कवर कर सकता है और किन सूरतों में कर सकता है। उसमें मैं दो चीज़ों का जिक्र किया गया, एक तनाज़ा जिसे बायलेटरल ट्रीटी हम कहते हैं कि अगर दो रियासतों के दरमियान तनाज़ा है उस तनाज़े के हल के लिए वो दोनों रियासतें मिलकर
आलमी अदालत इंसाफ आईसीजे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का दरवाज़ा खटखटा सकती हैं। और अगर उन दो रियासतों में से उस तनाज़े में से एक मिसाल इंडिया इंडो पाकिस्तान ले लें, इंडिया पाकिस्तान ले लें, कोई हमारे दरमियान कोई तनाज़ा होता है, इंडिया चाहता है कि मैं आईसीजे में जाऊँ, पाकिस्तान कहता है, जो दूसरा फरीक है वो ये कहता है कि नहीं, ये तनाज़ा मैं आलमी अदालत इंसाफ में नहीं लेके जाना चाहता, तो उसकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं बनेगी, यानी वो केस वहाँ पे टेक कवर नहीं हो सकेगा। और दूसरा जो है वो जिसे हम कहते हैं आलमी मायदे जो होते हैं हमारे, वो भी दोनों फरीक जब दोनों मुल्क चाहेंगे अपने आप सालस मुकर्रर करेंगे आईसीजी को, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को, फिर वो टेक कवर करेगा, अदरवाइज वो टेक कवर नहीं करेगा। इन शॉर्ट में करता हूँ कि हमारे पास हल क्या है कि हम क्या करें। 25/5/2022 को ये ऑर्डर हुआ यसीन मलिक के खिलाफ, और इस पनिशमेंट के खिलाफ मैक्सिमम 1 मंथ का टाइम होता है पाकिस्तानी लॉज में भी और इंडियन लॉ में भी, कि 30 दिन के अंदर आपने अपेक्स कोर्ट को आपने अप्रोच करना है, अप्रोच करने के बाद वहाँ पे अपील करनी है। सारी बात है कि ये कोर्ट, ये ऑर्डर जो है, ये एडिशनल सेशन जज जो वहाँ की थी स्पेशल कोर्ट की, उनका सेशन जज के लेवल का उनका वो होता है, यानी वो एडिशनल सेशन जज थी, इन्होंने अगर कोई ऑर्डर किया है तो हमारे पास रेमेडी ये है कि हम इसको ग्राउंड रियलिटी में, ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूँ, सारी बात है, बाकी तो हम अपनी मोहब्बत का इजहार धरनों की सूरत में करें, सोशल मीडिया पे आवाज़ उठाएं, मीडिया पे उठाएं, जो भी है, पर लेकिन ग्राउंड रियलिटी जो है, जो हमें अपने अपने आप को लीगल कवर भी करना है, वो ये है कि हम इसको अपील करें। मेरी बात, टोटल मेरे में 10 दिन बकाया है, उसमें डॉक्टर साहब बेहतर जानते हैं, इनके रवाबित भी हैं वहाँ पे, कि अभी तक क्या उन्होंने इनिशिएट इसके ऊपर उठाया है। तो एक तरीका तो ये है कि हम अपेक्स कोर्ट को, यानी हाई कोर्ट में अपील करें इस ऑर्डर के खिलाफ, और वहाँ से सजा को कम करवाया जाए या ख़त्म करवाया जाए। और दूसरी रेमेडी हमारे पास मौजूद है वो ये है कि आप दरख्वास्त लिखें प्रेसिडेंट को, यानी प्रेसिडेंट के पास ये पावर है आईन के तहत कि वो इस सज़ा में तख़फीफ़ भी कर सकता है और इस सज़ा को माफ़ भी कर सकता है। और उसका तरीकाकार क्या है, तरीकाकार यही है कि नैरेटिव इतना सख्त किस्म का वहाँ पर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाए, वो ब्लैकमेलिंग के ज़रिए उसे कह लें या आप कह लें कि बातचीत के ज़रिए। तो ये यही दो हल हैं हमारे पास लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से, यसीन मलिक साहब की सज़ा में तख़फीफ़ करवाने के लिए या उनको माफ़ करवाने के लिए, या तो हमने अपेक्स कोर्ट को अप्रोच करना है, वो हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है वहाँ तक, और या दूसरा हल फिर यह है कि हम प्रेसिडेंट को अप्लीकेशन लिखें, हमसे मुराद ये है कि वहाँ पे जो हमारे लोग हैं वो लिखें। ये दो हल हैं लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से, लीगल पर्सपेक्टिव से। थैंक यू मिस्टर आमिर, आपने लीगल पर्सपेक्टिव हमें बताया इस हवाले से जिसका ऑब्वियसली हमें इतना अंदाजा नहीं था। वी हैव अनदर पैनलिस्ट मिस फरजाना याकूब, शी विल जॉइन अस, लेकिन उससे पहले हम आपकी ही बात को आगे लेके चलते हैं। एक तो जो एक सवाल मेरे जहन में आ रहा था कि यू हैव सेड दैट उनके जो वसाइल थे वो इतने नहीं थे कि ही कुड हैव फंडेड द टेररिस्ट एक्ट्स, तो किस बुनियाद पे प्रूफ कैसे दिया गया? ऑब्वियसली कुछ उस वर्डिक्ट में, आपने वर्डिक्ट का भी जिक्र किया, कुछ प्रूफ के हवाले से लिखा होगा, कुछ कहा होगा, तो वो प्रूफ कैसे किया गया? दूसरा, आपने ये फरमाया कि वी शुड कॉन्टैक्ट प्रेसिडेंट, अप्रोच किया जा सकता है फॉर उनकी सजा में कमी के लिए, और दूसरा कोर्ट्स में अपील की जा सकती है, तो आपको क्या लगता है कि वहाँ आपको जस्टिस मिलेगा? थैंक यू। कोई सिंगल ऑफेंस नहीं था यसीन मलिक साहब के ऊपर। हम कहते हैं कि जो ऑफेंसेस मैंने जिक्र किए हैं, कम से कम 10 से ज़्यादा उन्होंने एलेज ऑफेंस उनके ऊपर किए, डिफरेंट सेक्शन ऑफ लॉज उन्होंने उनके ऊपर लगाए, आईपीसी के भी, इंडियन पेनल कोड के भी, और उसके अलावा उनका जो स्पेशल एक लॉ है UAPA, उसे कहते हैं अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967, उसकी भी तकरीबन उन्होंने 6 सेक्शन उनके ऊपर एलेज किए। अब ये तो वो प्रूव नहीं कर सके कि इन्होंने को फंडिंग की है किसी को, या उन्होंने ये भी प्रूव नहीं किया कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में, बल्कि वहाँ पे अगर जिक्र करें उस ऑर्डर के 7, 8, 9, 10 वो जो पैराज हैं कहें, तो उसका मैं खुलासा बयान कर देता हूँ। यानी गवर्नमेंट के एक तो वकील अनिल कुमल साहब, वो NIA को जरी बात है कि वो प्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने गवर्नमेंट का ही साथ देना था। एक और वकील साहब वहाँ पे पेश थे जिनका नाम था अखंड प्रताप सिंह, जो अदालत की मामनत के लिए इस केस में मौजूद थे। उन्होंने ये सारी बातें जो हैं, यानी जो हमारे जहन में आती हैं, जब उनकी इनकम ही 50,000 रुपया थी या उनका कोई इतने बैंक बैलेंस भी नहीं था, उनके पास कोई अकाउंट्स भी नहीं थे, इवन कोई इतनी बड़ी प्रॉपर्टी भी नहीं थी, एक घर था उनका छोटा सा और 10-11 कनाल की ज़मीन थी, तो उन्होंने भी कोर्ट की जो मामनत की वो इसी सिलसिले में की कि ये बंदा कैसे
टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को माली मावनत कर सकता है। कोर्ट ने जो ऑर्डर किया, यानी वो 20 पेजेस का एक लेंथी ऑर्डर है, 20 पेजेस का, उसके ऊपर उन्होंने कहीं भी नहीं लिखा कि ये साबित होता है कि यासीन मलिक साहब ने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग की है। बेसिकली उन्होंने उनको इस सारे सिनेरियो में बेसिकली उन्होंने फंसाना ही था। जो मैं डेटन थ्योरी का जो मैं जिक्र कर रहा हूँ, उन्होंने उस डेटन थ्योरी को जो सरकारी वकील ने वहाँ पे डिस्कस की कि ऑफेंस बेशक कम से कम हो पर लेकिन पनिशमेंट इतनी सख्त दी जाए कि वो बंदा बाकियों के लिए निशानेबरत बने, उन्होंने इस थ्योरी बाकी तीनों थ्योरी को रिजेक्ट करके जज ने अपने उस माइंड के मुताबिक इस थ्योरी के सामने रखा। और जो वकील यानी जो उसमें उन्होंने रीज़न लिखी वो ये लिखी उन्होंने इस सज़ा को देते हुए कि क्योंकि ये बंदा दहशत गर्दाना एक्टिविटीज़ में मुलविस था और इसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को नुकसान पहुँचे हैं, यानी वो वर्डिंग भी क्लियर वर्डिंग भी है उनकी जिसमें उन्होंने कह दी कि माली और जाली नुकसान हुआ इनको और इस पर किसी किस्म का रहम भी नहीं करना चाहिए, यानी ये मैं उनकी वर्डिंग यूज़ कर रहा हूँ, और मुलजिम को डेटरेंट थ्योरी इख्तियार करते हुए सज़ाए मौत दी जाए ताकि यासीन मलिक को दी जाने वाली सज़ा माशरे में एक मिसाल बन जाए और फिर किसी को ये हिम्मत ना हो कि भारत के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर सके। सरकारी वकील ने मजीद इल्ज़ामात ये भी लगाए उनके ऊपर कि यासीन मलिक एक आदि मुजरिम है और कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से निकालने और उनकी नस्ल कुशी करने का भी हाथ है इसमें, इसलिए उन्होंने ये कहा कि इसमें रिफर्मेटिव जो थ्योरी है वो अप्लाई नहीं हो सकती। बेसिकली उन्होंने इस थ्योरी को मद्देनजर रखा, एक चीज़ अगर प्रूफ नहीं हुई तो बाकी उन्होंने उसके साथ अलज करके उन्हें तकरीबन 7 से 8 सजाएं उसमें दी, जिसमें इवन डेथ सेंटेंस सॉरी लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी है और प्लस किसी में 10 ईयर है, किसी में 5 ईयर है, 2-3 में ये टोटल ये था। यानी अपनी वो प्ली जिसके ऊपर वो स्टांस ले रहे थे उसके ऊपर उनके पास कोई प्रूफ मौजूद नहीं है कि यासीन मलिक साहब ने किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग की है। पर लेकिन जारी बात है कि कोर्ट, अगर हम भी जारी बात है डेली बेसिस पे कोर्ट में पेश होते हैं, एक केस हमारा बन रहा है उसमें कोई 10 रीज़न हम दे सकते हैं कि ये बंदा इस चीज़ में मुलविस नहीं है, पर लेकिन कोर्ट का माइंड, कोर्ट अपना माइंड डिस्क्लोज करती है किसी एक रीज़न के ऊपर। उन्होंने रीज़न यही दे दी कि इनकी वजह से बेशुमार दहशतगर्दाना हमले हुए हैं जो उन्होंने जिक्र किया, चाहे इसमें सच्चाई है या नहीं है, इन्हीं की वजह से मुल्क में इंतशार फैला, इन्हीं की वजह से मुल्क में, यानी जो चीज़ें उन्होंने मेंशन की और उस बेस पर उन्होंने सजा सुना दी। और दूसरा आपका जो क्वेश्चन था कि क्या अपेक्स कोर्ट जो है वो कोई रिलीफ देंगी, वो जस्टिस देंगी, तो मेरा ख्याल है कि हर मुल्क में, चले हमारा पूरी दुनिया के अंदर इवन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, जितनी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की बात कर रहा हूँ, जितनी कंट्रीज हैं इसमें इंसाफ का मयार कोई यकीनी नहीं है। यानी इवन हमारे पाकिस्तान के अंदर कहें कि इंसाफ का बहुत कोई आला मयार है यहाँ पे, हम अपने कपाल जो है, इवन ICJ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी ये जो सलामती काउंसिल में वीटो पावर है ये उसके ऊपर प्रोमिनेंट है। कोई भी ICJ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी ऐसा कोई फैसला नहीं करती जो UN के उस मफाद में ना आता हो, और दुनिया सारी में यही कुछ चल रहा है। इसमें ये हो सकता है कि वो लाइफ इम्प्रिजनमेंट को तखफीफ करके उसको 10 ईयर, 5 ईयर, 7 ईयर में कर दें, ये हो सकता है, और उसके बाद जब वो सुप्रीम कोर्ट में जाएं तो सुप्रीम कोर्ट में अल्टीमेटली, जो मेरा अपना ज़ाती नज़रिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनको फिर बरी कर देना, जो मुझे लगता है। बाकी सारी बात है, माहरीन यहाँ पे, कानूनी माहरीन वहाँ पे उनके साथ भी अटैच हैं, यहाँ पे भी लोग अपनी राय दे सकते हैं, पर लेकिन होता यही है यहाँ पे हमारे पाकिस्तान के अंदर भी यही होता है कि जब नीचे किसी को डेथ सेंटेंस होती है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट होती है या 10 ईयर की पनिशमेंट होती है, तो वो हाई कोर्ट उसको केस को देख के, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होती हैं वो ब्रॉड माइंडेड होती हैं मोस्टली, उसमें जो लोग बैठे होते हैं वो CSP ऑफिसर या FPSC के थ्रू या इन एग्ज़ाम के थ्रू नहीं आए होते, वो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स होती हैं उनके पास, वो बरी भी कर दें तो समझ लें कि उसमें कोई ऐसा उनके लिए कोई इशू नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि इनको अपील, यानी हमें अगर इन 10 दिनों में अगर हम अपील नहीं करते तो हम अपील का राइट भी खो देंगे। ग्राउंड रियलिटी यही है, हमें जो आवाज़ अपाब अख्तियार तक पहुंचानी चाहिए, उनकी फैमिली तक पहुंचानी चाहिए, वो ये है कि आप अपील लाजमी पुट करें ताकि हम लीगली ग्राउंड, जो हमारा लीगल ग्राउंड है, लीगल जो हमारा कवर है, उससे हम महरूम ना हो जाए। I would like to ask Dr. Mujahid that जो ये सजाएं दी जाती हैं, जिस तरह के अभी यासीन मलिक साहब को एक सजा दी गई है फॉर मेकिंग ये जिस तरह इन्होंने कहा निशान इबरत बनाने के लिए, do you think कि इस सजा की वजह से जो वहाँ पे लोकल रिजेंटमेंट है towards इंडिया कश्मीर में, क्या वो कम होगी?
देखें, द पॉइंट इज बेसिकली कि कश्मीरियों का या जो पीपल लिविंग ऑन द ग्राउंड हैं उनका कितना ट्रस्ट है इंडिया के ऊपर, या वो कितना बिलीफ रखते हैं, फेथ रखते हैं कि हाँ वी एज कश्मीरीज एक्चुअली नीड अ फ्यू थिंग्स और सेवरल थिंग्स फ्रॉम इंडिया, दैट इज लाइक फ्रॉम डेवलपमेंटल आस्पेक्ट, फ्रॉम एजुकेशनल आस्पेक्ट, फ्रॉम हॉस्पिटल आस्पेक्ट, फ्रॉम सिविल सिविक राइट्स आस्पेक्ट्स, ऑल दीज थिंग्स. क्या कश्मीरी जो है वो वाकई डिमांड करते हैं इंडिया से? डू दे रियली वॉन्ट समथिंग फ्रॉम इंडिया और दे एक्चुअली वॉन्ट नथिंग एट ऑल फ्रॉम इंडिया? अब द पॉइंट इज फॉर वंस के वी नीड टू अंडरस्टैंड कि द पीपल लिविंग ऑन द ग्राउंड टोटली डिनाउंस इंडियन ऑक्यूपेशन. मैं उन्हें हिंदुस्तान चाहिए ही नहीं, उन्हें ना किसी किस्म की डेवलपमेंट चाहिए, ना किसी किस्म की वहाँ पे सिविक राइट्स, ना वहाँ पे कोई हॉस्पिटल, एजुकेशन, इन ऑल डायनामिक्स ऑफ लाइफ उन्हें इंडियन साइड से कुछ नहीं चाहिए. जब उन्हें इंडियन साइड से कुछ नहीं चाहिए तो वो इंडियन ऑक्यूपेशन को एक्सेप्ट ही नहीं करते. दूसरी बात जो मैं आपकी इसको थोड़ा एक्सट्रापोलेट करूँगा वो ये है कि जो फेथ है या ट्रस्ट है इंडियन जुडिशरी पे, दैट इज नॉट इवन जीरो, दैट्स इन द माइनस पार्ट ऑफ इट. और उसकी वजह यह है कि लेट मी बी वेरी क्लियर अबाउट इट, यासीन मलिक इज नॉट द फर्स्ट ऑफ द हुरियत लीडर्स हु हैज बीन कन्विक्टेड एंड गिवन लाइफ इंप्रिजनमेंट. इससे पहले वी हैव ऑलमोस्ट 32 कश्मीरीज हु आर स्टिल इन द इंडियन जेल्स हु हैव बीन गिवन लाइफ इंप्रिजनमेंट, एंड लाइफ इंप्रिजनमेंट इन देयर केसेस मींस लाइफ इंप्रिजनमेंट टिल डेथ. डॉक्टर शफी शरीयती हैं मोर देन 25 years, डॉक्टर कासिम फख्तू हैं मोर देन 30 years बिहाइंड बार, एंड वहाँ पे तो बाज़ाब्ता द लॉज हैव बीन अमेंडेड, द इंडियन लॉज हैव बीन अमेंडेड. एंड बैक इन 2012 द सीएम उमर अब्दुल्ला ही हैड एक्चुअली साइंड इट दैट लाइफ इंप्रिजनमेंट फ्रॉम नाउ ऑन इन दीज कश्मीरी केसेस विल मीन और बी टेंटामाउंट टू लाइफ इंप्रिजनमेंट टिल डेथ, वन. टू, दूसरी बात, हमारे पास इंडियन जुडिशरी या इंडियन जस्टिस सिस्टम फॉर द सेक ऑफ इट इस तरह का है कि दैट दे टारगेट अ कश्मीरी एंड व्हेन दे मीन इट दैट दिस कश्मीरी पर्टिकुलर कश्मीरी नीड्स टू स्टे बिहाइंड बार्स, वो उसको कन्विक्शन के बगैर भी बिहाइंड बार्स रखेंगे. फॉर एग्जांपल अभी यासीन मलिक साहब का जो ये केस है, दिस पर्टिकुलर केस, इसमें यासीन मलिक साहब अकेले नॉमिनी नहीं है, इनके अलावा वहाँ पे तकरीबन सात और कश्मीरी हो रही रहनुमा हैं. वो राइट नाउ इन तिहाड़ जेल एंड वो हैव आल्सो बीन नॉमिनेटेड इन द वेरी सेम केस. आसिया अंद्राबी साहब हैं, शबीर शाह साहब हैं, मसरत आलम साहब हैं, दीज आर द वंस जो एग्जैक्टली इन्हीं केस में इसी जो इंडियन पैनल को और UAPA की जो शिकें हैं, जो लॉज हैं, इसके अंडर अभी इनका केस चलना है. यानी कि अभी वो कन्विक्ट नहीं हुए बट दे आर बिहाइंड बार्स फॉर द पास्ट 6 years ऑलमोस्ट. लाइकवाइज गुलाम कादर बट साहब हैं, 2010 में अरेस्ट हुए थे और उनके केस में कोई 128 विटनेसेस हैं जो उनके खिलाफ हैं. टुडे इट्स 2022 एंड सिर्फ 24 विटनेस प्रेजेंट हुए. एंड इफ यू कैन इमेजिन एक्सट्रपोलेट दैट 128 विटनेस जब तक प्रेजेंट होंगे तब तक तो शायद वो ऐसी उनकी लाइफ इंप्रिजनमेंट हो चुकी होगी. सो इंडियन जुडिशरी इज एसेंशियली समथिंग, इट्स अ टूल, इट्स अ हिडन पावर दैट गिव्स इंडिया अ लीगल बेसिस. And India is able to tell to the world, we are pretty much a big democratic country. And see, we are actually providing justice to these people. There is a court over there. That's a judge. We have essentially appointed 2 lawyers. And even Yasin Malik saab ke case mein, toh he actually said that I do not want an Indian lawyer. Main apna case khud fight karunga. And then wo jo facilitator, ek legal term hoti hai, shayad uske liye better asking the answer, bhai. To wo assist kar raha tha uske andar कोर्ट को कि भाई इसमें ये होता है, इसमें इस तरह से होता है. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट एवरी सिंगल कश्मीरी रिनाउंसेस, डिनाउंसेस एंड एसेंशियली बिलीव्स दैट इंडियन हेजेमनी, इंडियन ऑक्यूपेशन इज अ फर्म ऑक्यूपेशन. फर्म ऑक्यूपेशन से मुराद ये है कि उन्हें पता है कि इंडिया का हर कदम, एवरी स्टेप दैट इंडिया टेक्स, whether it is a cultural activity in Kashmir, whether it is constructing a school in Kashmir, whether it is actually releasing any Kashmiri from an Indian jail, would mean something sinister and heinous that is actually going to strengthen the Indian occupation. So for once, logon ko jab belief aur faith hi nahi hai, to chahe Yasin Malik sahab ko saza dein, chahe Afzal Guru aur Maqbool Bhatt ko phansi dein, Kashmiriyon ka ek hi narrative hai, Kashmiriyon ki ek hi ideology hai, and that is get themselves free from the Indian occupation.
Thank you, Dr. Mujahid. Now we have been joined by Ms. Farzana Yaqub. Welcome, ma'am. So over to you. I would like to have your views on Mr. Yasin Malik. With the two eminent speakers who've already spoken, or I'm not really sure how much and what can be added, because एक तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब से हमारे नौजवान जो हैं कश्मीर पर बात करना शुरू हुए हैं तो फैक्ट्स एंड फिगर्स पर बात होती है और इमोशनल रिटोरिक से हम फाइनली वी आर गेटिंग ओवर इट. साथ में ये भी होता है कि असल हकायक जो है वो बयान किए जाते हैं और रखे जाते हैं बार बार, क्योंकि हम जितनी भी बात कर लें, जब हम टीवी पर किसी और को बात करते सुनते हैं तो हमें इस बात का शिद्दत से एहसास होता है कि सद अफसोस हमने जितनी भी बात की वो कहीं पहुंची नहीं या फिर समझ नहीं आई, और हमें अभी भी इस मामले पर जो है तफसीलन गुफ्तगू करते रहने की जरूरत है. सो द रिप्रेजेंटेटिव्स हु आर मेंट टू स्पीक on behalf of Kashmiris require this constant knock on their door so that they are reminded not only of the responsibility to advocate on our behalf, but also the advocacy must be based on facts and figures. Aaj ka jo ye sara guftugu chal rahi hai ye Yasin Malik sahab ke bare mein hai, इम्प्रेशन इस तरह से है कि ये जो फैसला हुआ है तो अब एक सजा शुरू हो रही है. वो तो हमेशा से अरेस्टेड थे, और जैसे मुजाहिद ने बताया कि हमारे काफी सारे जो लीडरान हैं दे हैव बीन अरेस्टेड फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम. सम आर इन तिहार जेल एंड सम आर इन देयर ओन होम्स. एंड लेस्ट वी फॉरगेट, हमारे जो अजीज तरीन कायद Sayyid Ali Gilani sahab, he was never free. He was always, almost always under house arrest, but he was always very brave that he must be heard, and so he spoke. Unki house arrest kyun thi? Ki wo baat na kare. Kyunki wo Kashmiriyon ko ummeed dilate the ki jo hamari khwahish hai, jo hamari ummeed hai, hum use hasil kar sakte hain. Ye jo hamare qaid mein leaderan hai, इन हिंदुस्तान समझता है कि उनको कैद में रखकर हमें जो है हमारे हमें वो साइकोलॉजिकली इमोशनली जो है कमजोर कर रहा है, क्योंकि फिजिकली तो वो हमें मार रहा है. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनको इस बात का एहसास अब तक नहीं हुआ कि हमारे प्यारों को तकलीफ पहुंचाकर उनको कैद में रखकर वो हमें पतन कमजोर नहीं करते, बल्कि वो हमारे हिम्मत और जज्बे को तकवीयत देते हैं कि वी विल फाइट बैक. अभी जो हिंदुस्तान में अमूमी तौर पर जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, ये कश्मीरियों के साथ हमेशा से हो रहा था. दुनिया आज शोर मचाने लगी. अरब मुमालिक ने शोर मचाना किया है जब बीजेपी के स्पोक्स पर्सन जो है वो अपना असल जो नफरत है वो मुसलमानों की के खिलाफ जो उनकी नफरत है उसका इजहार कर रहे हैं. हम कश्मीरी जब सारी दुनिया को बताते थे कि हिंदुस्तान एक फैशिस्ट मुल्क है और बीजेपी एक बहुत ही जालिम पॉलिटिकल पार्टी है, कोई मानता नहीं था, हमारी कोई सुनता नहीं था. आज जब अपने घरों को आग लग रही है तो दुनिया को नजर आ रहा है, और मजलूमों की आह जो है ना वो कभी जाया नहीं होती. ये आज मुसलमानों के घरों पर आ गए, कल को इन्हीं लोगों के घरों में भी आग होगी, कोई नहीं बचेगा. लेकिन क्या हमने इसी रास्ते पे चलना है? और क्या खुदा ना ख्वास्ता यासीन मलिक तिहार जेल से वापस नहीं आएंगे? तिहार जेल आपको पता है किस बात के लिए मशहूर है? कि अगर आप गए तो वापस कभी नहीं आए, आपकी लाश तक वापस नहीं निकलेगी. अफजल गुरु याद है, वो तिहार जेल में थे, उनको फांसी दी गई फॉर the words mujahid were specifically for the collective conscience of that country. Afzal Guru ko shaheed kiya gaya tha, unki laash aaj din tak jahan tak hame pata hai wapas nahi ki gayi. Jo bahar faut hue the Ali Gilani sahab apne ghar mein, unki laash bhi cheen kar le gaye the. So ek taraf to aapke paas tihar jail hai ki jahan par aap gaye to phir wapas kabhi nahi aaye,
हिंदुस्तान ने कश्मीर को भी तिहार जेल बनाने की कोशिश की हुई है और काफी हद तक कामयाब हो रहे हैं। हम कहते थे कि वो हमारे लोग जो है वहां पर जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, ना सिर्फ उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं बल्कि उनको सामने रखकर बाकियों को भी तकलीफ दे रहे हैं, घर तोड़े जा रहे हैं। सो दे डू नॉट हैव एनी राइट्स विच द यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स एक्सप्रेसेस इज द राइट ऑफ एवरी ह्यूमन बीइंग। ना तालीम, ना जरियाए मुआश, ना उनकी अपनी जमीन, कुछ भी नहीं है। और यासीन मलिक साहब का एक जुमला जो काफी मशहूर हुआ है कि ही वाज लाइक जी मैं आई लाइक बेसिकली द फैक्ट दैट ही सेड कि जी आई ओन ऑल दैट आई हैव डन, व्हिच इज एक्सट्रीमली ब्रेव दैट ही इज इनकार्सरेटेड बट ही स्टिल हैज अफर्म्ड हिज फेथ इन द कॉज। और उन्होंने कहा कि आप मुझे कोई भी सजा दे दीजिए बट आई एम हु आई एम एंड आई हैव डन व्हाट आई हैव डन एंड आई विल कीप डूइंग इट। क्या कर रहे थे वो? कश्मीरियों के बारे में बात और जिद्दोजहद की थी। और मैं कतन नहीं इस बात से इनकारी के हम जो कश्मीरी हैं, अगर हिंदुस्तान हमें मारता है तो हम बस खूबसूरत बातों से ही उनका जवाब दें। नहीं, वी बिलीव इन फाइटिंग बैक एंड एनी कश्मीरी हु फाइट्स बैक वी स्टैंड विद देम। दे आर आवर पीपल। कोई टेररिस्ट नहीं है, कोई गलत काम नहीं हो रहा। हमारा कश्मीरी अगर अव्वल तो उसके पास हथियार नहीं है, उसके पास है पत्थर। अगर गलती से कोई घिसा पिटा हथियार उसके पास है तो हक है कि वो अपनी जान बचाए, हक है कि वो अपना जमीन, अपनी जान, अपना जरिया मुआश को बचाए हिंदुस्तान से, यूसर्पर से जो लोग उसे छीनना चाहते हैं। सो वी डू नॉट बिलीव दैट वी आर मेकिंग एनी मिस्टेक्स और दैट वी हैव डन एनीथिंग रॉन्ग। When we fight back and we do fight back, we will keep fighting back because it is our right to fight back. So people like Yasin Malik have given us that empowerment that yes, we can fight back. Our numbers are less for sure. India is economically and in every adjective that you would like to add, stronger, क्योंकि पाकिस्तान में भी लमो यही कहा जाता है ना, हमारी इकोनॉमी बड़ी कमजोर है तो हम पहले ये ठीक करेंगे तो फिर वो होगा। ऐसे मामलात में ना कुछ पहले होता है ना कुछ बाद में होता है, सब कुछ साथ साथ होता है। आप नहीं मजबूत हो पाएंगे। हम कहते हैं कि कश्मीर हमारी शहरग है, साथ में हम कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी कमजोर है। ये कैसी शहरग है कि जिसको छोड़ के आप बाकी काम कर सकते हैं? आप कैसे जिंदा रहेंगे? आपके पानियों पर डैम्स बन रहे हैं, यू विल बी चोक्ड। पाकिस्तान इज ऑलरेडी स्ट्रगलिंग विद इट्स वाटर रिसोर्सेज। सो ऑल द डायनामिक्स मस्ट बी एक्सप्रेस्ड एंड ऑल्दो दिस इज ओनली अबाउट यासीन मलिक, बट व्हाई डू आई रिमाइंड ऑफ द इकोनॉमिक्स एंड ऑफ द वाटर? Because we will keep fighting back. We have to, we have no choice. We've been pushed aside. Our people cannot do anything but fight back. अब वो space नहीं रही, कोई space नहीं है कि जहां पर कुछ किया ना जाए। बिल्कुल दीवार से क्या, दीवार में चुनवा दिया गया है। So Kashmiris will fight back. And so it is that it has to be a decision by the representatives, the advocates of Kashmiris, that what is it that we can do? How can we improve our advocacy? We the Kashmiris are here. And मैं अपने आप को बूढ़ों में शामिल करके तो मैं नौजवानों की तरफ कहूंगी कि they are very active, well versed, they speak so well. Please allow the Kashmiris to take up their own case. You cannot represent them as well as they represent themselves. They're the best at what they do because they live that life. When they speak, they touch people's heart. And until and unless people's hearts are not touched by the words and emotions of the people who are suffering, people will not understand. And until and unless you are not emotionally involved in a cause and you are just speaking platonically about it, people do not come on your side. So the ask has always been there. Please allow, especially the youth,
to represent this cause. यासीन मलिक साहब की फैमिली यहाँ पर है, उनकी छोटी बच्ची जो है वो तकरीबन 7 सालों से अपने बाप से नहीं मिली. इस तरह की कितनी कितनी कहानियां नहीं है, कितनी कितनी दास्तानें नहीं है. We're a conflict जिसमें के ना सिर्फ जंग चल रही है, एंड वी कम्प्लीटली बिलीव व्हेन वी से दैट दिस इज एन आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट एंड वी आर इन अ स्टेट ऑफ वॉर बिकॉज ऑफ द नंबर ऑफ फोर्सेस एंड द काइंड ऑफ टैक्टिक्स दैट दे आर यूजिंग. लेकिन साथ में दास्तानें रकम हो रही हैं. इन आवर लाइफ टाइम वी आर सीइंग हीरोज मेड एंड किल्ड एंड मेम्ड. हीरोज, आप पुराने पता नहीं 100, 200, 1000 साल पीछे ना जाइए. रीसेंट हिस्ट्री में हमने, हमारे लोगों ने हिस्ट्री बनाई है. नो वन विल एवर फॉरगेट बुरहान वानी. अली गिलानी साहब को अब कोई नहीं भूलेगा. इन्होंने तारीख रकम की है, आपकी जिंदगियों में तारीख रकम हो रही है. क्या ये जरूरी है कि हमारी अगली नस्ल की जिंदगी में भी तारीख ही रकम होती रहे? क्या ये मुमकिन नहीं कि आखिरकार कश्मीरी जो चाहते हैं वो उनको मिल जाए? You, the youngsters, are now responsible for this. Whatever we have done, we are responsible for it. Did not do our best, we accept our responsibility. We accept that we haven't done it. But that in no way takes away the responsibility, the heavy burden of this responsibility that now lies on your shoulders. You are better than us. You have received better opportunities. Pakistan is a better country, way better, and you are free. Please do not forget Kashmiris. Do not forget us. But take this cause forward with you and handle it with more care and do better than us. That is the only request that I leave you with. Do better than us. Because I see that you can and you must. Because if you don't, then we, the people of Kashmir, will remain the silent sufferers of the Indian hegemony, the usurpers. Zulm ho raha hai. So, aapne us zulm ki baat karni hai. Ab ye gawahi aapke paas hai. Hum aap tak pahuncha chuke hai ye baat. Aapne isko aage leke jaana. Thank you. Ms. Farzana Yaqoob, for your quite motivating talk. We really appreciate the courage and determination of Kashmiris, and we are truly with them in all their struggle. With these thoughts, we'll move on to a Q&A session. So the floor is open if you want to ask any questions. So please go ahead. अस्सलाम वालेकुम. मैं आज़ाद जम्मू कश्मीर काउंसिल सेक्रेटेरिएट का 3 साल लीगल एडवाइज़र रहा हूँ. तो मेरी गुजारिशात थे, 2-3 छोटे छोटे क्वेश्चन थे. पहला ये था कि कोर्ट के खिलाफ क्या अपील हो गई है. दूसरी बात ये थी कि जो यासीन मलिक के एडवोकेट से पूरा पैनल था या एक वकील था. दूसरी बात इन्होंने फरमाई कि प्रेसिडेंट को अपील हो सकती है. तो मेरी दानिश में जब सारे लीगल रिमेडीज एग्जॉस्ट हो जाते हैं फिर प्रेसिडेंट को अपील आ जाती है, और जब तक हमारे पास स्टेप्स हैं तो वो अपील नहीं जाती. आखिरी बात ये करनी थी, अभी केसेस पेंडिंग है यासीन मलिक में. एक केस उनके खिलाफ 4 फौजियों को कत्ल करने का है, तो उन केसेस पे भी थोड़ी सी गुफ्तगू करनी चाहिए. और मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत ज़बरदस्त सेशन हुआ. थैंक यू वेरी मच. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जो आपने पहला सर क्वेश्चन किया, अपील उनकी फैमिली ने अपील की है या नहीं की, इस हवाले से हमारी लास्ट ये 2 दिन पहले इस्लामाबाद प्रेस क्लब में, क्योंकि रबते हमारे डॉक्टर साहब बेहतर जानते हैं, इनके रबते तो वहाँ पे वैली में भी होंगे. हमारा जो हमारे सोर्सेज हैं वो यहाँ पे, जारी बात है उनकी फैमिली है, मिशाल मलिक साहिबा की वालदा आई, उनकी सिस्टर आई, उनके साथ हमारी गुफ्तगू हुई इस्लामाबाद प्रेस क्लब में, नेशनल प्रेस क्लब. तो उन्होंने कहा कि अभी तक अपील दायर नहीं हुई, यानी उस स्पेशल कोर्ट और एडिशनल सेशन जज ने जो ऑर्डर दिया उसके खिलाफ अभी तक अपील नहीं हुई.
और बकौल उनके, जरिए बात ये जो दूसरी बात मैंने आईसी आलमी अदालत इंसाफ की आईसीजे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की वो इसी हवाले से इसी तनाजुर में की कि हम लोग जो है समझते हैं कि एडिशनल सेशन जज ने ऑर्डर दे दिया, अब हम आईसीजी को अप्रोच करते हैं, जो प्रोसीजर नहीं है। यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में तो इंडिविजुअल जा ही नहीं सकता, इंडिविजुअल किस कैपेसिटी में जाएगा, वो तो बनी है रियासतों के मबैन तनाजे के लिए, या कोई आलमी मायदा हुआ है उसकी खिलाफ वर्जी के लिए, उसमें भी फिर दोनों स्टेट्स ने वहाँ पे रिप्रेजेंट करना है। तो इसमें उनके ये थे कि अभी 10 दिन, अभी उस वक्त उनके बकौल 13-14 दिन अभी बकाया है और अभी भी 10 दिन बाकी हैं, यानी 25-5 का अगर ऑर्डर है, उस ऑर्डर को अपेक्स कोर्ट में अगर वो अप्रोच करते हैं तो 10 दिन उनके बकौल वहाँ पे उनकी लीगल टीम के साथ, लीगल टीम दूसरा क्वेश्चन आपका लीगल टीम वाला भी आ गया, उनके बकौल ये है कि हम अपील में जाएंगे। यासीन मलिक साहब इस पर राजी नहीं है, जरी बात है कि वो यासीन मलिक साहब से डायरेक्टली, मेरा नहीं ख्याल कि हम में से किसी की, डॉक्टर साहब के फैमिली में से किसी की हो, तो लादा बात है यही हमारे रिसोर्सेज हैं उनकी यहाँ पे जो फैमिली है, उनके बकौल ये है कि अभी तक अपील नहीं गई, और अपील होती भी इवन तो जो है डॉक्यूमेंट्स पब्लिश हो चुके होते कि ये अपील के डॉक्यूमेंट्स हैं, ये चीज़ होगी। और दूसरा, डॉक्टर साहब ने जिक्र किया था कि यासीन मलिक साहब ने किसी भी इंडियन लॉयर के ऊपर, आपने कहा कि पूरा पैनल था या वो खुद अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे थे, ऑर्डर अगर आपने वो पढ़ा हो और डिटेल में ऑर्डर अगर आपने पढ़ा हो तो उसमें कहीं पे भी पिटिशनर की तरफ से कोई भी कौंसल उन्होंने अपॉइंट नहीं किया, वो यासीन मलिक साहब की ही इमा पे, यानी उन्होंने कहा कि मैं अपने केस को खुद रिप्रेजेंट करूंगा। हाँ, एक बंदा बतौर मामन उनको दिया गया कि कोर्ट प्रोसीडिंग किस तरह होती है इस चीज़ को समझने के लिए, अदरवाइज को कोई पैनल वहाँ पर मौजूद नहीं था जो उनको रिप्रेजेंट करता। तीसरी जो बात आपने की कि बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि डायरेक्ट हम कैसे प्रेसिडेंट को अप्रोच करेंगे, उसमें मैंने जो बात जिक्र की थी कि हमारे पास जो बच्चे, यानी आईसीजे को तो हम अप्रोच नहीं कर सकते, पाकिस्तान एज ए स्टेट भी नहीं कर सकता, किसको रिप्रेजेंट करेंगे आप। यानी इवन आईसीजी में तो होता यह है कि दोनों उसके जो आर्टिकल 36 है उसका, यूएन का आर्टिकल 36, वो ये कहता है कि जब तक दोनों फ्रीक आके अपने आप को पेश नहीं करते कि हम इस केस को प्रेजेंट करना चाहते हैं, सालस बने हमारा, तब तक वो केस प्रोसीड ही नहीं होगा। यानी जो जुरिस्डिक्शन का जो वर्ड हम कोर्ट में भी यूज करते हैं, उसकी जुरिस्डिक्शन में ही नहीं आएगा, दायरे इख्तियार में, दायरे समात में नहीं आएगा। मैंने भी यही जिक्र किया था कि सबसे पहली जो रेमेडी हमारे पास है वो ये है कि हम अपेक्स कोर्ट को अप्रोच करें, अपेक्स कोर्ट में सजा में तकफीफ करवाएं। वेरी बात, एडिशनल सेशन जज के ऊपर उन्होंने हाई कोर्ट को अप्रोच करना है, हाई कोर्ट के बाद अगला प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट का है, वहां में सजा से तकलीफ वो नहीं होती तो फिर हमारे पास जो है वो रेमेडी है वो है कि प्रेसिडेंट को लिखे। और प्रेसिडेंट, जारी बात है कि जब उन्होंने खुद ही बंद किया, प्रेसिडेंट क्यों छोड़ेगा यासीन मलिक साहब को। तो हमेशा यही होता है कि आपको लॉबिंग करनी पड़ती है, लॉबिंग किस तरीके से हो सकती है, वहां पे लोग जारी बात है निकलते हैं बाहर, यानी इस तरह का माहौल वहां पे वहां के लोग क्रिएट करें, यहां पे इंटरनेशनली, यहां पे भी पाकिस्तान के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर इवन आवाज उठाई जाए कि उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड हो। मैं भी डॉक्टर साहब ने जिस तरह का जिक्र किया है कि उन्हें कोई जरूरी नहीं है कि कोई ऑफेंस लगेगा तो ही उनको अंदर रखेंगे, वो तो समझ लेंगे ये कोर्ट्स को, जजेस को, इन सारी चीज़ों को वो सहारा एक उन्होंने दुनिया को दिखाने के लिए कि हमने इनको इलीगल नहीं इनको डिटेन किया हुआ, हमने वो दुनिया को दिखाने के लिए। अदरवाइज जारी बात है कि इस तरह का प्रेशर बिल्ड होता है तो वो सेकेंड ऑप्शन है हमारे पास। आपकी बात बिल्कुल बजा है कि डायरेक्ट तो हम प्रेजिडेंट को तो नहीं लिख सकते, जारी बात है पहले हमने वो जो प्रोसीजर है उसको हमने अडॉप्ट करना है। तो ये इसका आंसर है, इसके अलावा कोई जी डॉक्टर साहब इसको देखें। फर्स्टली बात ये है कि मैंने जैसे अर्ज किया था, ये जो पर्टिकुलर केस है इसके अंदर सिर्फ यासीन मलिक साहब अकेले नॉमिनी नहीं थे, नॉमिनी कहते हैं या बहरहाल अक्यूज्ड, सॉरी, इसमें अकेले अक्यूज्ड वो नहीं थे, इसके अंदर बाकी और भी लोग मौजूद हैं जिसमें सैयद आसिया अंद्राबी साहिबा भी हैं, शबीर शाह साहब हैं, मसरत आलम साहब हैं। अब पॉइंट ये है कि या तो ये कलेक्टिव केस चलता, इट वुड हैव बीन अ कलेक्टिव ट्रायल ऑफ ऑल दीज प्रिजनर्स, बट फॉर वंस यासीन मलिक साहब सेड मैं आई एग्री विद इट, कहा डायरेक्टली जो भी है, लेकिन द पॉइंट वॉज दैट ही डिनाउंस्ड हिज फेथ इन द इंडियन जुडिशरी एंड सेड आपने जो सजा देनी है दे दें, एंड उन्होंने सिंगल आउट कर दिया यासीन मलिक साहब को। अब बाकी लोगों के ऊपर वो केस ये सारे अभी चलने हैं, ट्रायल होना है। दूसरी बात है, यासीन मलिक साहब जो हैं ही इज अ वेरी टॉल फिगर, सैयद अली गिलानी साहब, यासीन मलिक साहब, मीरवाइज साहब, आसिया अंद्राबी, डॉक्टर कासिम फख्तू, मसरत आलम साहब, दीज आर द पीपल जिन्होंने अपना मेटल शो किया है। व्हेन द सिचुएशन वाज द डार्केस्ट ऑफ डार्केस्ट, ये लोग खड़े रहे थे जैसे भी हालात रहे हैं। अब यासीन मलिक साहब
अभी इस वक्त लाइफ इंप्रिजनमेंट पे हैं. लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, वी नो इट वेरी वेल दैट इंडिया डज नॉट वॉन्ट दीज पीपल, दीज पर्टिकुलर पीपल टू बी आउट ऑन द रोड्स और बैक इन देयर होम्स. यासीन मलिक साहब के ऊपर जो बाकी दो केसेस हैं, जिस तरह से आपने बात की थी, 6 IAF ऑफिसर्स हैं, उनकी उनका मर्डर है, इसी तरह रुबैया सईद जो है उसके किडनैपिंग की बात है, ये वो केसेस हैं जो अभी पेंडिंग है, लटकती तलवार है. ये इंडिया रखेगा, इंडिया ने रखना है और हमेशा रखेगा, वरना ये 1990s के केसेस हैं जो अब तक क्लोज हो चुके होने चाहिए. इंडिया विल कीप दीज एज ए सोर्ड जो कि किसी वक्त भी यूज हो सकती है. इनके ऊपर कब फैसला होता है, क्या होता है, वंस अगेन इट्स अप टू द इंडियन सो कॉल्ड जुडिशरी. बट वी मस्ट ऑल्सो रिमेंबर दिस, that these people are not behind bars because of any crime or offense that they may have committed. They're behind bars because they're prisoners of that India is a hegemonic power aur usko yahan pe hona hi nahi chahiye. isliye jab tak hindustan hai, jab tak kashmir ki dharti pe hindustan hai, tab tak ghaliban hamare ye hurriyat pasand rehnuma jail se bahar nahi. इसमें मैं थोड़ा सा ऐड कर लूँ कि एक केस है जो कि यूके में इंडियन आर्मी के खिलाफ फाइल किया गया है, और वो उसकी नौयत बहुत ही मुनफरिद सी है कि आज़ाद कश्मीर का एक बाशिंदा जो है वो गलती से ही क्रॉस LOC और फिर वहाँ पर हिंदुस्तान की फौज ने उसे पकड़ लिया था, एंड हमें कोई 8-10 साल के बाद एक फेक इनकाउंटर में उसको अल्लाह के हवाले भी कर दिया. उसकी जो फैमिली है, उस देखिए केस सिर्फ फैमिली फाइल कर सकती है, अनटिल एंड अनलेस द फैमिली डजंट मेक दिस डिसीजन, लॉयर कुछ नहीं कर सकता. सो खैर दैट उस फैमिली को रीच आउट किया गया एंड उन्होंने कहा ठीक है जी केस चलाया जाए, तो सारे एविडेंसेस कलेक्ट किए गए और वो सारे एंड अ प्रॉपर केस वाज फाइल्ड एंड दैट फाइलिंग ऑफ केस वाज एक्सेप्टेड. तो ये होता है ना कि आपने केस बनाया और आप जब फाइल करते हैं अगर वो रिजेक्ट हो गया तो आपका केस ही नहीं है, बट अगर वो एक्सेप्ट हो गया है वो कब चलता है वो एक और गुफ्तगू और बहस है, लेकिन वो एक्सेप्ट हुआ है. ये पिछले साल सो ये पिछले साल किया गया. सो एक लाइक यू नो इन दिस ब्लीक लीगल एनवायरमेंट एक छोटी सी रे ऑफ होप तो हमें नजर आई कि ये किया जा सकता है अब. और ये इंफॉर्मेशन है सारे हर जगह कोशिश की गई है कि शेयर की जाए. नाउ इट इज अप टू द फैमिलीज ऑफ दीज पीपल के डू दे वांट टू टेक अप दिस कोर्स. अच्छा फिर ये है कि ICJ की बात की गई, यस ओनली द स्टेट्स कैन गो इनटू ICJ, बट ICC द इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट उस पर जो है वो देखा जा सकता है. बट वंस अगेन इट इज द फैमिलीज हु हैव टू डिसाइड. देयर इज एक्चुअली अ इंटरनेशनल लीगल रिकोर्स आल्सो. हम अपने डायस्पोरा को कहते रहे हैं और हमारी कोशिश है कि हम उनको लॉ इस तरह से लाइक उन लोगों को समझ आए कि जो परपेट्रेटर्स ऑफ क्राइम है, द इंडियन आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल एंड द डिसीजन मेकर्स जो कि हुक्म देते हैं इस सारी कार्रवाई का, कि नेम देम, शेम देम एंड फाइल केसेस अगेंस्ट देम, बिकॉज़ यू कैन डू दैट इन अदर कंट्रीज. आपको शायद याद हो कि हिंदुस्तान के जो करंट PM है इनके खिलाफ काफी स्ट्रॉन्ग केस है यूनाइटेड स्टेट्स में, और इनको अमेरिका में दाखिल होने की इजाजत नहीं थी आफ्टर द गुजरात मसैकर्स. वो तो जब ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो वो मामला रफा दफा हुआ है. सो देर आर सम कंट्रीज विच एक्सरसाइज इंटरनेशनल ज्यूरिसडिक्शन, शायद वो लफ्ज़ से मैं लॉयर नहीं हूँ तो इसे अगर मेरे मुँह से गलत लीगल अल्फाज निकलते हैं तो प्लीज मुआज़रा. लेकिन बहरहाल कुछ ऐसे ममालिक हैं कि जहाँ पर आप ऐसे केसेस फाइल कर सकते हैं, एंड सो वी शुड, बट दैट कैन ओनली बी डन इफ द फैमिली विल अलाउ. फैमिलीज ज़्यादातर इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में रह रही हैं, बहुत कम फैमिलीज हैं कि जो वहाँ से बाहर हैं और जो ये कर सकती हैं. अभी रिसेंटली एक प्रोटेस्टर का घर तोड़ दिया गया है हिंदुस्तान में. ज़हीर फातिमा है उनका नाम, जस्ट बिकॉज शी वॉज प्रोटेस्टिंग, आफरीन फातिमा, ठीक है जी, उनका घर तोड़ दिया गया.
सो जब इस इतनी एनवायरनमेंट ऑफ फियर है तो ये एक्सपेक्ट करना कि एक तो आपका रिश्तेदार या आपका बेटा, आपके वालिद या भाई जो कोई भी है या बहन बेटी उसके साथ लाइक यू नो एक जुल्म हुआ है, आप इंडियन जस्टिस सिस्टम एक तो ये कि वो सबसे पहले आपके FIR ही नहीं दर्ज करता, लेकिन अगर कहीं दर्ज हो जाए तो बहरहाल फिर उस पर वही होता है जो यासीन मलिक साहब के साथ हो रहा है, बट यू नो दी एक्सपेक्टेशन कि वो वहां पर बैठकर तो इंटरनेशनल कहीं पर भी केस कर पाएंगे वो एक बहुत दैट्स अ वेरी डिफिकल्ट डिमांड फ्रॉम देम, बट विदाउट देयर कंसेंट दिस कैन नॉट बी डन. सो अ प्रेसिडेंस हैज बीन सेट, एनीवन हु कैन गेट आउट ऑफ द ओपन जेल कॉल्ड इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर एंड गिव कंसेंट तो फिर इस तरह के केसेस हो सकते हैं. हाँ, इंडियन फोर्सेस के खिलाफ भी केसेस किए जा सकते हैं. एक किताब है 2016 में वो यहाँ पर हकूमत को भी पेश की गई थी EU में भी, और स्ट्रक्चर्स ऑफ वायलेंस, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट बुक और मैं हमेशा याद दिलाती हूँ कि प्लीज उसमें केसेस के नंबर्स लिखे गए, कब वो फाइल हुआ केस, हु इज द परपेट्रेटर, हु इज द विक्टिम, टाइम प्लेस डेट ऑफ दैट क्राइम. It can be used. That is a very, very heavy weapon that lies in your hands. वो updated भी है. जो हमारे नौजवान lawyers हैं वहाँ पर वो उसको update कर रहे होते हैं. So that is an amazing tool which has not been used. Use it. Write about it. Name and shame तो कर लीजिए. So ये चीजें हैं जो कि की जा सकती हैं. सरकारी लेवल पर आई एम अ फॉर्मर मिनिस्टर सो आई मस्ट एडमिट एंड एक्सेप्ट के सो दिस बुक वाज प्रेजेंटिंग ड्यूरिंग माय टाइम एंड आई वाज विद खुर्रम परवेज हु इज इनकार्सरेटेड, अ डियर डियर पर्सन एंड अमेजिंग जर्नलिस्ट, और शुजात बुखारी साहब तो उनको शहीद कर दिया गया था, बट व्हाट अमेजिंग पीपल एंड व्हाट अमेजिंग स्ट्रेंथ. द ओनली टू पीपल हु हैव बीन कश्मीरीज हु हैव बीन रिकॉग्नाइज्ड फॉर देयर एफर्ट्स by international organizations are Parvez Imroz sahab aur dusri hain Parveena Ahangar, Raft of Peace Award unko diya gaya hai, which is an equivalent of Nobel Peace Prize. It is because of the efforts that they have put in. Aur ye jo maine structures of violence ki baat ki thi to wo Khurram Parvez aur Parvez Imroz sahab is the lawyer, he is the giant. And sadly, his name is seldom taken, but little do people know what giants they are and what their struggles are. Kitna azeem kaam unhone kiya in documentation. They might not be political leaders, they might not be the face of this struggle, but they are the people who are writing and documenting this struggle. So let us not forget them. And there is legal recourse, but only if the family court. And everything is documented. You have evidences and everything. Thank you very much, ma'am. This is Abdullah Rehman Bhatt from Center for Aerospace and Security Studies. A very pertinent question to Mr. Amir regarding if there are no evidence. The question of your answer, the answer of your question is written in the verdict. But the an emotional decision to not take a legal panel with Yasin Malik in the court, and there are so many, I think, nine IPC. I seek the comment of Shramar. This is the page 4. Page 4, para 10 of the verdict.
आपने भी जिक्र किया, मैम ने भी जिक्र किया इसके ऊपर कि यासीन मलिक साहब ने तो डिफेंस लेने से ही इनकार किया, जो आप चीज़ जिक्र कर रहे हैं ना कि क्या वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, फिर यही अल्फाज अगर आप देखें जो रिपोर्ट सोशो इकोनॉमिक रिपोर्ट पेश की इदारों ने, इंडियन इदारों ने पेश की, उसमें जो NIA के वकील थे उन्होंने भी इसी चीज़ का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि मुलजिम तो डिफेंस ले ही नहीं रहा, यानी जितने एलिगेशन इसके ऊपर हैं, तो वो तो यासीन मलिक साहब मैम ने जिस तरह कहा कि यासीन मलिक साहब तू कहते हैं कि मैं ऑन करता हूँ जो मैंने स्ट्रगल की, जो मैं जदोजहद कर रहा हूँ कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ, बेसिकली जो आपने समझने वाली चीज़ है वो यही है जो पीछे जारी बात है कि उसे आपको सबक समझे तो ये चीज़ समझ आ जाती है कि उन्हें अभी कह रहे हैं कि IPC के जो 6 ऑफेंसेस या 7 ऑफेंसेस जो उन्होंने जिक्र किए, इसी तरह UAPA के जो उन्होंने 5-6 ऑफेंस सेक्शन 13, 15, 39 जो उन्होंने अलेज किया इस स्पेसिफिक केस के ऊपर, ये सारे के सारे उनमें से कोई एक को मद्देनजर रख के उन्होंने बाकी सारी दे दी। यासीन मलिक साहब का तो अपना स्टांस है, यानी किसी भी लेवल पे बंदा खुद इतराफ़ कर ले कि मैं डिफेंस प्ली में लेना ही नहीं चाहता, और डिफेंस प्ली वो क्यों नहीं ले रहे उन्होंने इसका भी जिक्र कर दिया। अगर पैराज यासीन मलिक साहब के जो दलाइल पेज नंबर 7 से स्टार्ट हो रहे हैं उससे अगर आप वो देखें स्पेसिफिक, उन्होंने जो अपने दलाइल दिए उन्होंने यही कहा कि मैं टेररिस्ट कैसे हूँ 1994 के बाद जब मैंने ये मुसल्ला जदोजहद छोड़ी, उसके बाद से लेके मैंने तो किसी एक्टिविटी ऐसी एक्टिविटीज़ दहशतगर्दाना एक्टिविटीज़ में मुलव्वस नहीं रहा। यानी बेसिकली उन्होंने उनको बावर भी करवा दिया कि जो आप जो कुछ कर रहे हैं सरासर नाइंसाफ़ी है, मैं इसके खिलाफ कोई डिफेंस पली नहीं लेता। उन्होंने कहा कि अगर तो मैं दहशतगर्द था तो मुझे रियासती अदारों में क्यों बुलाया गया, मेरे लेक्चर वहाँ पर क्यों करवाए गए, मुझसे वज़राए आज़म क्यों मिलते, उनसे मिलने के लिए मुझे क्यों बुलवाया गया, वो मुझसे क्यों आके मिलते रहे। बेसिकली ये जो बात उन्होंने कही कि मैं आप मुझे जो मर्जी सजा दे दें, ये समझ लें कि उन्होंने बावर ये करवाया कि ये जदोजहद में छोड़ नहीं सकता चाहे मुझे आप सूली पर चढ़ा दें, उससे कतन गहरी बात है कि वो लीगल वर्डिंग में देखें तो उन्होंने तो वो इतराफ़ ही किया है, इतराफ़ जुर्म ही किया है, पर लेकिन वो इतराफ़ जुर्म ऐसे नहीं है कि मैं कतल करके कह दूँ मैंने कतल किया मुझे फांसी चढ़ा दें, नहीं, उन्होंने पहले पीछे सारा ये 20 पेजेस का जो है ऑर्डर है सारा इसके अंदर उनके दलाल भी मौजूद हैं, उन्होंने सारे सिनेरियो का जिक्र किया कि मैं तो कभी 1994 के बाद तो मैंने मसला जदोजहद की तरफ आई नहीं। मैंने तो मेरा तो ख्याल है कि इसमें ये इनकी इनका इतराफ़ जुर्म नहीं है, उन्होंने पूरा सिनेरियो दिखा के उस कोर्ट को उसकी औकात याद दिलाई है। मेरा तो इसके ऊपर ही इंटरव्यू आप इसके ऊपर Assalamu alaikum. My name is Imran. I'm running regional conflict and human security program at this institute. We admit ke Kashmiris jo hain wo unko double punishment mil rahi hai. Ki ek taraf to wo Indian hegemony ke khilaf hain and secondly Pakistan ki support ki wajah se bhi unko punishment milti hai. Now the situation as you know ke Pakistan ki economic situation kya hai to bahut zyada expectation from Pakistan in terms of economic and other jo hai wo mere khayal mein itna bhi possible nahi hai. The only way forward jo non violent or civil resistance hai is the only way forward. Acha usme bhi what we see ke thodi si mujhe division nazar aati hai कश्मीरीज के अंदर भी. देखिए कंप्लीट रेजिस्टेंस की पिक्चर सामने नहीं आ रही. देर आर पॉलिटिकल लेवल पे महबूबा मुफ्ती और दूसरे लोग भी हैं, दे आर आल्सो सम वन वे और द अदर उनको कॉपरेट करना पड़ता है इंडिया के साथ. पॉलिटिकल लेवल पे कुछ थोड़ा सा कुछ और चल रहा है लेकिन स्ट्रीट पे कुछ और है. अगर नॉन वायलेंट ही, जैसे कि नॉन कॉपरेशन उसका एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है, अगर वही वे फॉरवर्ड है फॉर इंस्टेंस तो वो एक कंप्लीट रेजिस्टेंस क्यों नहीं आ रही, ये मैं आपसे चाहूंगा कि आप इसका. एक तो महबूबा मुफ्ती का नाम ले लिया, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही कि उसके बाद बंदा क्या कहे. लेट मी से दिस,
as clearly as I can कि हम तो महबूबा मुफ्ती एंड अब्दुल्ला और ये शेखों को हम तो नहीं मान पाए, जिसने मानना है माने, हमने ना उन्हें माना पहले ना हम आज उनको मानते, करें वो जो करते हैं, they are not our representatives, those who are incarcerated are our representatives, let me name them, the one who has recently passed away, अली गिलानी साहब, उनकी quotations उठा लीजिए, उनकी तकारीर सुन लीजिए, वो क्या फरमा रहे हैं, यासीन मलिक को सुन लीजिए, आप मीरवाइज को सुन लीजिए, जो हमारी जामिया मस्जिद कब से बंद है लेकिन जब भी खुलती है अल्लाह और नबी के नाम के बाद क्या बात होती है उस जामिया मस्जिद में, तो ये रहे हमारे लीडर, हमारे जिनको हम लीडर मानते हैं उनका किस किस्म का ताल्लुक है विद द पॉलिटिकल इलीट ऑफ इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर इज वेरी क्लियर. वी Our leaders are not ready to budge even like an inch. We will not move back. Jo hamara stance hai, wo hai, India must leave Indian occupied Kashmir. There is no conversation. Good enough elections hote hain aur un elections ki kitni achhi turnout hoti hai, ye wo jaane. Thoda sa hamari taraf se koshish ki gayi thi kyunki डिवेलपमेंट और बाकी जरूरियात थी तो थोड़ा सोचा गया था, लेकिन उसके बाद लाइक यू नो वी हैव कम्प्लीटली गिवन अप ऑन इंडियन जुडिशरी, इंडियन पॉलिटिक्स एंड एवरीथिंग, क्योंकि बात बनती नहीं है, बात बिल्कुल नहीं बनती. अच्छा, ये जो पैलेट गन्स के जो इस्तेमाल है वो किसने अप्रूव किया था? ये इन्हीं ये शेखों और मुफ्तियों ने किया था. अगर हम ये समझ रहे हैं कि नहीं हिंदू कोई हिंदू आकर तो कुछ ऐसा कर रहा है, नहीं. Why do they need to do this? They have very well-trained puppets in the legislative assembly over there who are ready to do whatever they are asked to do. और वो यही करते रहे हैं. So वो तो हमारी leadership नहीं है. आपने फिर वही बात दोहराई यहाँ की economy वगैरह वगैरह, तो ना करें, कोई मसला नहीं कर रहे, हम तो नहीं रुकेंगे. ये जो पीसफुल फाइट बैक का जो मंत्रा है ना, ये तो मेरे ख्याल में ये आई मीन यू नो सो नेल्सन मंडेला वाज इनकार्सरेटेड फॉरएवर एंड देन ही इज द फेस ऑफ साउथ अफ्रीकन फाइट अगेंस्ट द वाइट अपार्थाइड दैट दे फेस्ड एंड बट वी मस्ट रिमेंबर दैट देयर वाज अ लॉट ऑफ ब्लड. यू सी देयर वाज अ फाइट बैक. There is no way you can get your rights, you can get your freedom without a fight back. And we are. हमारे नंबर अगर छोटे तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सारे बिल्कुल कह रहे हैं हाँ हाँ बस ठीक है हिंदुस्तान आ जाए तो हम तो बिल्कुल ही फ्लैट फूल निशावर कर रहे हैं. और कुछ लोग हैं जो कि वो कोई कोई गिनती के हैंडफुल ऑफ यू नो दीज फ्रीडम फाइटर्स जो कि शोर मचाया हुआ है, वरना तो कोई मामला खराब नहीं है. नहीं, मामला बहुत खराब है, हालात बहुत खराब है. वो तो हमारे पास एमिनेशन नहीं है इसलिए देयर इज हैंडफुल ऑफ फ्रीडम फाइटर्स. हमारे पास एमिनेशन आ जाए तो जैसे 90s में लड़ाई हुई थी वैसे अब भी आ जाएगी. लेकिन अगर हमारे पास एमिनेशन नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हम उसका इंतजार करेंगे और तब तक हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे. नहीं, फाइट बैक. जो कुछ हमारे हाथ में आता है वी विल फाइट बैक. एंड दैट इज वाई मैंने जब यासीन मलिक के बारे में बात की थी, we own him, everything that he has done, we are proud of it. Hamare har kashmiri ne kashmir ke liye jo kiya hai, whatever ways and means that our people have used to fight back India, we own it. We are not embarrassed, we will fight back. Koi agar Indian army ya koi bhi agar wo hame marna chahti hai aur hum agar usko maar dete hain to hum to nahi sharminda. हमारा कंपैरिजन कर लिया जाए तो जितने हमारे लोग मरे हैं उसका 1% भी हिंदुस्तानी फौज नहीं मरी. तो ये गुफ्तगू तो इसका इतना ही जवाब हो सकता है, वरना कुछ ज़्यादा ही पैशनेट हो जाएगा फिर दोबारा मेरे लिए गुफ्तगू करना मुश्किल हो जाएगा. बट वी कैन नॉट फाइट बैक पीसफुली. छोटा सा पॉइंट इसमें मैं ऐड कर लूँ, आप सिविल डिसोबीडियंस के हवाले से जो कह रहे हैं उसमें लेट मी क्लैरिफाई. एक तो ये कि 2019 के बाद से एक ब्लैंकेट कर्फ्यू रहा था
एंड इवन ये भी कहा गया कि बच्चों को दूध तक नहीं मिल रहा, फॉर ये बात किसी हद तक सही है कि 3 to 5 months तक वहाँ पे कुछ भी नहीं था, मकबूजा जम्मू कश्मीर में कुछ नहीं था। सेकेंड, सिविल डिसोबीडियंस के हवाले से ऐसा नहीं है, हमारे कुछ लोग वहाँ गवर्नमेंट जॉब्स में भी हैं, SPO भी हैं। इवन तकरीबन 3 महीने पहले 11 टीचर्स को हिंदुस्तान ने निकाल दिया, इंक्वायरी नहीं हुई, शो कॉज नोटिस नहीं निकला, एक्सप्लेनेशन नहीं हुई, ऑफिस में बुलाया, आप दहशतगर्द लगते हैं, आपका फलाने दहशतगर्द के साथ सोच मिलती है आपकी, आप कल से नहीं आइएगा, आउट। 11 टीचर्स, कल इंडिया ने इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में 300 स्कूल बंद कर दिए जिसमें 10,000 कश्मीरी तलबा पढ़ते थे, कश्मीरी थे, वहाँ का स्कूल था, पढ़ रहे थे, क्या मसला है? नहीं, हमें लगता है कि इन स्कूल्स के अंदर टेररिस्ट थॉट्स जो हैं वो प्रोमल्गेट की जाती हैं, बंद हो गया, ख़त्म बात। उसके बाद हर वो कश्मीरी जिसकी रिमोटली सोच मिलती हो, वो कश्मीरी ना भी हो, राजस्थान की एक स्कूल टीचर थी, उसने व्हाट्सएप स्टेटस लगा दिया, पाकिस्तान जीत गया है, व्हाट्सएप स्टेटस लगा, उसकी ना सिर्फ जॉब चली गई, वो ऐसे कुछ जेल में चली गई। उसके बाद दिल्ली के अंदर स्टूडेंट्स जो पढ़ते रहे, बिलखसूस जामिया मिलिया के अंदर, उनके साथ जो सलूक हुआ, उसके बाद शर्जील इमाम के साथ जो सलूक हुआ, ये तमाम के तमाम वो लोग थे जो इवन सिविल सोसाइटी का पार्ट थे और वो नॉन वायलेंट तरीके से इस सारी चीज़ के खिलाफ खड़े थे। इंडिया हैज़ लेफ्ट नो स्पेस फॉर अस, जिस तरह से अभी फजाना याकूब साहिबा कह रही थी, इंडिया हैज़ लेफ्ट नो स्पेस फॉर अस, एंड इफ द ऑक्यूपेशन इज अगली द रेजिस्टेंस कैन नॉट बी ब्यूटिफुल। Is there any other question or can I ask? इतनी थॉट्स में समझ नहीं आ रहा किस तरह ऑर्डर करूं। सबसे पहले सर आपने वर्ड यूज किया कि इंडियन जज कंसिडर्स हिम एज टेररिस्ट और ही इज अ टेररिस्ट, द वर्ड शुड नॉट बी देयर विद यासीन मलिक टेररिस्ट, बिकॉज Article 51 of the UN Charter entitles people under foreign occupation to rise against the alien power, and their struggle is just, and it cannot by any imagination be construed as terrorist, just by way of, because mere dil ko lag gayi thodi si. Dusri cheez sir, aapne jo baat ki, jo aapne sawal kiya, ये परसेप्शन के पैसिव रेजिस्टेंस है बिल्कुल गलत है। इससे ज्यादा स्ट्रगल तो दुनिया में कहीं पे नहीं है। जब ये कोविड आया उसके बाद कंप्लीटली वैली को बंद किया हुआ था, हर चीज को बंद किया था, लेकिन उसके फौरन बाद जिस हिसाब से और जितनी तेजी से लोग निकले और उन्होंने स्ट्रीट्स के ऊपर शो किया, जो बंदा मरता है वो पाकिस्तानी परचम के अंदर दफन होता है और पूरा का पूरा शहर साथ होता है। मैम बिल्कुल ये ना सोचें कि पाकिस्तान आपके साथ नहीं है, 100% साथ हैं, जो कुर्बानी होगी देंगे, इसमें इशू नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि हमने चैनलाइज करनी है अपनी सोर्सेस। सर आपकी बात सुन के मुझे ये लगा कि हम लोग चुप करके बैठे देख रहे हैं। आपका इतना बड़ा डायस्पोरा है यूके के अंदर, उन्हें कहें फंड रेज करें, जेठ मिलानी टाइप पूरे उधर वकील पकड़े इंडिया के अंदर, पूरा एक पैनल लो जो इस तरह के, जो आपने सही वर्ड यूज किया, प्रिजनर्स ऑफ कॉन्शियंस हैं, उनके उनकी आप लिस्ट बनाएं, उनके लिए हम केसेस करें, इधर से भी आपकी जो असेंबली है आप प्लीज उधर जाके ये केस उठाएं कि कोई एक पैनल बनाएं जिसके पास रिसोर्सेज हों, चीजें हों जो लोगों को गैल्वनाइज करे और लॉयर्स को आइडेंटिफाई करे अक्रॉस द बोर्ड, उधर भी जाकर करें। दूसरी बात जो है, जैसे आपने ICJ की बात की, वो बिल्कुल सही आप बात कर रहे हैं, ICJ में आप जा ही नहीं सकते। मैंने जैसे पहले मैम आपको याद होगा कहा था ह्यूमन राइट काउंसिल में मैडम जा सकती हैं और इजीली जा सकती हैं, लेकिन उस पर भी उन्हें वो प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, 1503 प्रोसीजर मैंने लास्ट टाइम भी बताने की कोशिश की, इन एडिशन देयर अदर प्रोसीजर विच कैन बी फॉलो, लेकिन हमें इसको बहुत सीरियसली लेना है। वेट नहीं करना कि जी आप सिर्फ 10 दिन रह गए, इस पर तो ऑलरेडी एक्शन होने चाहिए। पूरी की पूरी आपकी जो काउंसिल है कश्मीर की, वो इस पर बैठी काम करे दिन रात, आपको उसमें फंड्स की जरूरत है, बेशुमार फंड्स मिल जाएंगे, कोई इशू नहीं है। इतना अमीर डायस्पोरा है कश्मीरी यूके में, मैं जानता हूं, मैं उधर रहा हूं,
मैंने देखा है, लेकिन उस डायरेक्शन में किसी को इसको गैल्वेनाइज करने की जरूरत है। मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ क्योंकि इसको सीरियसली लिया जाए, और जैसे आपने कहा बाकी लोगों के खिलाफ भी केसेस हैं। देखिए इन्होंने तो एक मॉरल पोजीशन ली हुई है ना कि अगर ये चीज टेररिज्म है तो मैं टेररिस्ट हूं, अगर मुल्क के लिए बात करना, आजादी के लिए बात करना टेररिज्म है, वो एक और डिफरेंट पर्सपेक्टिव में बात है। लेकिन लीगली तो आपने एक लीगल टीम के थ्रू जाना होगा ना, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं तो 8-10 का पैनल रखे उधर इंडिया के अंदर जिसमें टॉप लॉयर्स हों जो जाके आपका केस लड़े, और वही आपकी एक हो जिसकी वजह से आप पब्लिसिटी करें, हर जगह पे बात हो। सिर्फ उनकी बेगम साहिबा के 4 इंटरव्यूज और उनकी जज्बाती बयान मैं नहीं कह रहा, लेकिन उनको इसको कैलिब्रेट करने की जरूरत है। उन्होंने काफी एक्टिविटी जनरेट की है लेकिन इसको चैनलाइज करने की जरूरत है, और आपसे बेहतर कौन समझ सकता है। इसको जाकर कश्मीर में भी कीजिए, उधर डायस्पोरा के साथ कीजिए, अमेरिका में आपको इतनी एड मिल जाएगी, ह्यूमन राइट वॉच है, दूसरे लोग हैं, उनके वकील आपको हेल्प करेंगे, लेकिन इसको गवर्नमेंट लेवल पर और वैसे जो है इसको थोड़ा बहुत एज ए ग्रुप मिलकर काम करने की जरूरत। मेरी से चाहिए देखिए, एज फार एज द मतलब बीइंग अ फैमिली मेंबर ऑफ समबडी हु इज इनकार्सरेटेड, उधमपुर जेल में खालू हैं, तिहाड़ जेल में खाला हैं, हम लेट्स बी ऑनेस्ट वंस अगेन, हम वो फेथ नहीं रखते इंडियन जुडिशरी के ऊपर। एक हमारा बिशप वकील है, एक अपॉइंटेड वकील है, और जो वकील है वो हिंदू वकील है हमारा बाय रिलीजन, केस भी लड़ रहा है हमारा, ठीक लड़ रहा है, और उसमें हम अकेले एक्यूज नहीं है, मैं अपनी फैमिली की बात कर रहा हूँ, हमारे साथ बाकी सब भी हैं, सो एक लिहाज से इकट्ठे ही केस लड़ रहे हैं। लेकिन हमें ये भी मालूम है कि ये जितने भी केसेस हैं ये पॉलिटिकली ड्रिवन है। आसिया अंद्राबी साहिबा श्रीनगर सेंट्रल जेल में थी और 2016 तक वहीं पर थी, 2018 में उसके बाद फिर वो तिहाड़ जेल आ गए, और तिहाड़ जेल लाया गया बाय एनी लॉ essentially 2019 से पहले कम से कम आप किसी कश्मीरी को, किसी भी कश्मीरी को आप आउटसाइड द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर नहीं ला सकते थे, तो कश्मीरी है वो वहां रहेगा। लेकिन हम लोग इंडियन जुडिशरी पे बिलीव नहीं करते, केस जरूर लड़ रहे हैं अपना, हमें ये भी पता है कि शायद अगले 10-15 साल तक ऐसे ही चलता रहेगा, ये भी मुमकिन है कि शायद लाइफ इम्प्रिजनमेंट ही हो जाए। हाँ मुमकिन है कि इनमें से और किसी को वो जो कैपिटल पनिशमेंट है, डेथ पनिशमेंट है, शायद इंडिया में इतनी हिम्मत ना हो कि वो दे, आगे क्या हालात बनते हैं उसका नहीं पता। और लास्टली जो आप डायस्पोरा और उसके हवाले से बात कर रहे हैं उसमें 3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। बिल्कुल डायस्पोरा हेल्पफुल है, लेकिन जो लोकल ग्राउंड के ऊपर किसी ने केस लड़ना है वो तो ग्राउंड पर ही होगा। इससे पहले अब्दुल कयूम साहब जो हैं, कयूम साहब हमारे वहाँ हाईकोर्ट बार के प्रेजिडेंट भी हैं, उनके साथ उनकी एक बड़ी अच्छी लीगल टीम है, उन्होंने बड़े अच्छे हैबिस कॉर्पस के केसेस किए हैं। कयूम साहब के साथ वो हुई कि उनको आगरा जेल ले गए, अब वो इस वक्त बेचारे आगरा जेल में हैं। इसी तरह वहाँ केसेस ही आए कश्मीर चेंबर ऑफ कॉमर्स KCI बनता शायद, पर कश्मीर चेंबर ऑफ कॉमर्स के जो फॉर्मर प्रेजिडेंट थे, नाम नहीं ले रहा इस वक्त में, वो भी जेल में चले गए, आगरा में थे शायद मेरे ख्याल से, उन्हें आगरा जेल लिया गया और वो बेचारे वहीं पे रह गए। उसके बाद कुछ थोड़ा बहुत आगे पीछे करने की कोशिश की और इंडिया ने उनको कहा चलो उनको तो छोड़ो खैर है, उनको वहां से रिलीज कर दिया गया अंडर वेरी सिवियर प्रेशर्स, कुछ थोड़ा बहुत हुआ, वो भी बेचारे उसके बाद निकल नहीं सके। सो पॉइंट इज कि ग्राउंड पे जो बंदा आवाज उठाएगा और पर्टिकुलर डायस्पोरा की सपोर्ट से आवाज उठाएगा उसको तो वहीं पर टारगेट कर लेते हैं कि ये तुमने पैसे लिए हमें वहां से, ये तो टेररिस्ट एक्टिविटी है प्योरली, और उसको अंदर कर लिया जाता है। मैंने आपको 2-3 एग्जांपल्स इसीलिए दी, बट कटिंग इट शॉर्ट, हमने वकील रखा है, कर रहे हैं केस लड़ रहे हैं। हमने यही केस लड़ा था डॉक्टर कासिम फक्तू साहब के हवाले से, लॉन्गेस्ट पॉलिटिकल सर्विंग प्रिजनर हैं, लेकिन उन्हें हो गया, उन्हें लाइफ कन्विक्शन जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे दी गई। लेकिन आपने प्रोसेस ऑफ प्रॉब्लम करना है।
कर रहे हैं। देखिए इंटरनेशनल रेमेडी लेने के लिए कहीं भी बाहर जाने के लिए जब तक आप ड्यू प्रोसेस कंप्लीट नहीं करेंगे बात आगे नहीं चलेगी। दूसरी चीज आपने I'm sorry, let me put it very clearly. Every Kashmiri, Masrat Alam Bhatt Saab, not convicted till now, more than 40 PSAs have been slapped on him. Asya Andrabi Sahiba, the lady hai main in the sense ye kahunga ki wo khatoon huriyat pasand, jin pe sabse zyada PSA lage hain is waqt. Uske baad Dr. Qasim Faktu Saab, name any huriyat leader. जो जेल में रहे गिलानी साहब को हाउस अरेस्ट किया गया था उनको हाउस अरेस्ट ही रखा गया लेकिन जो इस वक्त जेल में है दे आर फॉलोइंग लीगल प्रोसीडिंग्स ऐसा नहीं है। इवन यासीन मलिक साहब भी अदालत ने ही वो किया है। हाँ ये बात सही है कि यासीन मलिक साहब टुक अ डिफरेंट ट्रैक जो शायद हम बात करते हैं लीगल इसकी लेकिन जब आप वहां पे बैठे हो ना एंड आई नो कि वहां पे आप क्या फील करते हैं जब आप ग्राउंड पे हैं वहां दुनिया अलग है वहां सोच अलग है। सामने एक बंदा कहता है मैंने इससे पहले शहीद होने के लिए यह रास्ता लिया था मुझे अब भी अगर शहादत मिलती है मैं ले लूंगा मुझे तुम पे भरोसा ही नहीं है मैं तुमसे भीख नहीं मांगूंगा। ये वहां की एक सोच है और जो हम इथीरियल सोचें रखते हैं मतलब फॉर वंस माय ब्रदर वाज एन इंजीनियर बट ही इज अ मार्टर शहीद हो गया वो उसने बाहर से पढ़ा था स्वीडन से डिग्री की थी कहीं भी चला जाता शायद डॉलर्स में कमा सकता था नहीं ही वॉन्टेड कि मुझे ये रास्ता चाहिए एंड दैट्स इट ही गॉट व्हाट ही अचीव्ड व्हाट ही वॉन्टेड। ये सोचे ये लेवल सॉरी टू से हम नहीं सोच पाते वो सब कुछ जो वो सोचते हैं वो लेवल ही डिफरेंट है। सर मैं आपकी बात बिल्कुल समझ रहा हूँ मुझे अंदाजा भी है उन डिफिकल्टीज का मैंने क्योंकि इंडिया में सर्व किया हुआ है और मुझे ये अंदाजा है कि अगर आपके पावरफुल वकील हों जो कि वैली के ना हों हिंदू हों टॉप लॉयर्स हों अगर आप उनको हायर करेंगे उसका इम्पैक्ट होगा। और जब देखिए कुलभूषण आप पाकिस्तान में कौन सा लॉयर उसके बिहाफ पे नहीं उसको भी बाहर से पैसे आने कुछ होना था लेकिन जब एक चीज का प्रोफाइल आप हाई कर देते हैं और आप इंटरनेशनल बना वो ऊपर उठ के सोचना है और उसके ऊपर करना ये इस तरह नहीं है कि जी उधर से डायोस्परा जो है वो सीक्रेटली पैसे भेज रहा है विडोज में तकसीम होने के लिए ना ये प्रॉपर सिस्टम बनाकर आप तरीके से प्रो बोनो भी लोग काम करते हैं जब केस का प्रोफाइल इतना होता है अब राम जेठ मलानी टाइप कोई एक बंदा काबू कर ले वो इंडियन गवर्नमेंट को नचा देगा लेकिन आपको लोकल बंदा पकड़ना पड़ेगा लोकल लॉयर्स का पैनल बनाना पड़ेगा बिल्कुल हिंदू हो वो कोई फर्क नहीं पड़ता और बड़े इफेक्टिव लॉयर्स हैं। Just my two pennies. Okay. Excuse me. मैं आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हमें इसी तरह से इसको लेकर चलना चाहिए इसलिए फिर मैंने आपको वो जो यूके का एक एग्जाम्पल दिया था कि a precedence has been set. तो जो आप कह रहे हैं उस पर एक्चुअली वर्क शुरू हुआ हुआ है बट आई ऑल्सो said ki ji until the family consents it is really difficult to take it up iraq mein jo yazidi khawateen ke sath zulm hua tha so you know they had a very kick ass lawyer amal clooney and so they were heard and whatever the justice that they could receive so yes a very good suggestion and we should be working on that I would just like to say ki yes the diaspora has actually started working on it It will take some time for us to see this coming out or for information being shared. But ye 2019 ke baad, this was felt very strongly by Kashmiris ke we need to change the way of our legal representation. And so Bismillah to wo ek case hai, lekin aage bhi inshallah a lot more will happen. So thank you for that good advice. It is timely, it is needed, and working is being done on it by Kashmiris. We have not asked for any government's assistance. It's the diaspora, it's the Kashmiris in Indian occupied Kashmir, it's the Kashmiris in AJK. Wo jitna jo kuch plan kar sakte, wo apna kaam
कर रहे हैं पॉलिटिकल स्पेस से दूर रखकर, क्योंकि जैसे ही लीगल ऑप्शंस जो है वो पॉलिटिकल स्पेस में आती हैं तो यू नो दे गेट टेंटेड, सो दैट इज व्हाई द पॉलिटिक्स हैज बीन रिमूव्ड फ्रॉम इट। असल में आपको जो भी यहाँ बात कर रहे हैं, मतलब आप दिल्ली में रहे, मैं पढ़ा लिखा ही दिल्ली में हूँ, तो आपके आप जिस मुझे नहीं पता कब से आप, लेकिन 2019 से जो भी हालात हैं वो तो ऑन द ग्राउंड जो भी हालात हैं कश्मीर में और फिर इंडिया में, अभी देखें आफरीन का वो हुआ कि उसका घर उन्होंने सैटरडे को गिराया ताकि वो कहीं कोर्ट में भी नहीं जा सके, और उसका वो तो खुद कह रही है कि मैं सब कुछ टैक्स देती थी टैक्स वो उसका लीगल भी था। चले ये इंडिया का हालत है, लेकिन मैं कहूँगा कश्मीर में हम लड़ रहे हैं। मैं पिछले दिनों हमने मसलन कासिम फोक्तू के लिए हमें सिर्फ डॉक्टर चाहिए था उसको देखें, तो हम कर ही नहीं सके क्योंकि आगे जाता था डेट, आगे जा रहा है वो इतना वो कर रहे हैं, मतलब हम वो सिचुएशन यहाँ शायद आप आई डोंट नो इफ यू कैन परसीव इट, मुझे नहीं पता, क्योंकि आप जिस तरह कहते हैं वो साहब जिस तरह कहते हैं वो हालत ही नहीं है। ये नहीं है कि हम नहीं लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं वो तो साथ साथ कर रहे हैं, क्योंकि वो सब कह रहे हैं करना भी चाहिए। इसमें तो डायस्पोरा का उधर उधर अंदर आके तो कोई है ही नहीं रोल, ये तो चोरी छुपे हम डायस्पोरा से, मेरे सारे क्लास क्लोज बाहर हैं तो भेजते रहते हैं जो हेल्प भेजते हैं विडोज का उसका यतीम खानों का, लेकिन इसमें भी वो तैयार हैं करने का, लेकिन ये है कि वहाँ ये मुमकिन ही नहीं रखा है इस वक्त जो हिंदुत्व है उन्होंने ये इस चीज़ को मुमकिन ही नहीं बना रहे हैं कि हम कुछ कर सकें, इसलिए हम शायद डिपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि वहाँ हमारे घरों में वहाँ क्या हालात हैं। ये जो आप जेठमलानी से हम भी मिले हैं, जो बड़े बड़े वकला हैं हम दिल्ली में मिले हैं, हम तो नहीं मैं और भी बाकी नहीं, आपको खुद पता होगा जब आप दिल्ली में रहे हैं, लेकिन वो शायद कोई 5-6 साल से पहले का होगा, या वो कांग्रेस के टाइम में होगा, या वो बाद में ये जो सेक्युलर्स हैं, लेकिन आजकल तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता है। नहीं ये नहीं देता है, ये आजकल का हिंदुत्व ये तो बिल्कुल ही उनको नहीं करता। अच्छा सॉरी, आई विल जस्ट कंक्लूड बाय सेइंग दैट थैंक यू वेरी मच पैनलिस्ट फॉर योर एनरिचिंग मोटिवेटिंग एंड नॉलेजेबल टॉक। इन द एंड आई वुड जस्ट से दैट भगत सिंह ऑफ 1931 वाज अ टेररिस्ट, but now he is a freedom fighter. So the day is not far when people like Yasin Malik, Burhan Wani, Maqbool Bhatt, Afzal Guru will be regarded as freedom fighters. Because injustice cannot prevail forever. There is always an end to it. Har raat ke baad subah hai, aur har mushkil ke baad aasani, Quran bhi yehi kehta. So with these thoughts, we will end our session over here. So over to you, Malik. I would like to thank our worthy panelists for their insight and on this issue. Thank you, ladies and gentlemen, for your participation. Kindly join us on